व्लॉग। तो आपका स्वागत है आज मेरी नई वीडियो में। तो आज मैं अनबॉक्सिंग वीडियो करने वाला है, जिसमें मैं आज लाया हूँ एक T900 अल्ट्रा स्मार्ट वॉच। चलो तो जल्दी से खोलते हैं इसे। गाइस ये मुझे पड़ी है कम से कम 577 की। आप भी खरीद सकते हो, फ्लिपकार्ट, अमेजोन, ये दोनों पे फ्री है। वाओ गाइस कितनी प्रीमियम है ये, वाह यार। वैसे आप सोच रहे होंगे कि ये मेरी पहली वॉच है। मैं बता दूं, ये मेरी पहली वॉच नहीं है। ऐसी वॉच मतलब ऐसी नहीं, वो पहले वॉच नहीं आती थी, वो सिंपल सी वो थी। वो मेरे पास कम से कम 17-18 होती होंगी, पर अब मेरे पास वो सब फेंक दी। तो मैंने मम्मी से कहा ये मंगा तो मंगा दी। वाह ये नहीं छुटाएंगे, क्योंकि मुझे पता है इससे छुटाने से ना इस पे स्क्रैचेस पड़ जाएंगे। चलो तो हम मिलते हैं आपको थोड़ी देर बाद, इसे चार्ज करने के बाद, क्योंकि ये तो चार्ज होगी नहीं, ज़्यादातर वो चाहिए होती है। गाइस ये चार्ज हो चुकी है। चलो मैं आपको दिखाता हूँ। सॉरी गाइस ये कैमरा गिर गया था। अरे ये देखो, मम्मी चुप हो जाओ प्लीज। ये देखो, ये देखो। गाइस अगर आपको इसकी फुल वीडियो चाहिए, इसके अंदर क्या है, मतलब क्या क्या है इसके अंदर है, पासवर्ड 000000369 अबे 9 दबना 2 है। सॉरी गाइस तुक्का नहीं था ये, मैंने पहले थोड़ी सी मतलब खोल ली थी, पासवर्ड लगा दिया था। गाइस अगर आपको देखना है कि ये मतलब क्या है, इसके अंदर क्या क्या जुड़ा है, तो नेक्स्ट वीडियो में बना दूंगा कल को, या फिर अगर कल को वीडियो नहीं आई तो रोज़ मेरा चैनल देखना। किसी ना किसी दिन तो आएगी, कहीं 1 साल बाद। मजाक कर रहा हूँ। चलो बाय बाय, आज के लिए इतना ही बस। आपको ये घड़ी अच्छी लगी है तो जाओ फ्लिपकार्ट और अमेजोन से ऑर्डर करो। अमेजोन से ज़्यादा महंगी मिल सकती है, पर फ्लिपकार्ट से 500 के अंदर की मिल ही जाएगी। मतलब 400 की भी देखी है, ये कम से कम 577 की मिली है मुझे। चलो बाय बाय।